Manu Tarnis, watch my videos only on YouTube. Like and hit subscribe icon. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरे चैनल मनु तन्नेस में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं ये वीडियो स्पेशल इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने SSD कार्ड लिया है 120 GB का। उसे मैंने कंप्यूटर में इंस्टॉल किया है। उसके बाद मेरा PC किस तरह से काम कर रहा है आप देख सकते हैं। ये है एसएस 120 GB का SSD कार्ड। देख सकते हैं। अब इसका स्पीड देखिए किसी भी चीज़ को काम करने के लिए, जैसे विंडो शट डाउन। ये हो गया बंद। अब इसे मैं ओपन करता हूँ। धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दें।